क्या आपके भी नाक और बलगम में खून दिखाई देता है? तो परेशान ना हो, आइए हम इस टॉपिक पे बात करेंगे। इसके क्या कारण है, क्या रीजन है, सभी चीजों के बारे में बात करेंगे। बलगम में खून आना एक चिंता का विषय हो सकता है और इसके बहुत से कारण हो सकते हैं। यह लक्षण स्टमक या लंग्स से जुड़े रोगों का संकेत हो सकता है। लगातार खांसी के कारण सांस की नली में ऊपरी भाग पर प्रेशर पड़ सकता है और ब्लड वेसल्स फटने के कारण खून निकल सकता है। बलगम में खून आने जैसा लक्षण हेमोप्टिसिस से भी जुड़ा हो सकता है। इस टॉपिक पर फुल वीडियो देखने के लिए पिन कमेंट चेकआउट जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।